क से केला साउंड होगा इसका क। ख से खरगोश इसका साउंड होगा ख। ग से गुड़ इसका साउंड होगा ग। घ से घोंगा इसका साउंड होगा घ। ड़ा खाली क्या बोलेंगे इसको ड़ा। फिर से रिपीट करेंगे ड़ा। च से चम्मच च। छ से छाता छ। ज से जलेबी क्या बोलेंगे इसको ज। झ से झाड़ू झ। इया खाली क्या बोलेंगे इसको इया। ट से टोकरी क्या बोलेंगे इसको ट। ठ से ठटेरा इसका साउंड होगा ठ। ड से डिब्बा इसका साउंड होगा ड। ढ से ढोलक साउंड हो सकता ढ। अड़ा खाली ड़ खाली। ता से तोता इसका साउंड होगा त। थ से थैला थ। द से दीपक क्या बोलेंगे इसको द। ध से धनुष क्या बोलेंगे इसको ध। न से नाक इसका साउंड होगा न। पा से पैर इसका साउंड होगा प। फ से फल साउंड होगा इसका फ। बा से बिल्ली साउंड होगा इसका ब। भा से भालू बोलेंगे इसको भ। मा से मोर इसको क्या बोलेंगे म। या से यज्ञ इसको बोलेंगे य। रा से रस्सी इसको बोलेंगे र। ला से लट्टू इसको बोलेंगे ल। वा से वक इसको बोलेंगे व। शा से शंख इसको बोलेंगे श। सा से षटकोण इसको बोलेंगे श। सा से सड़क इसको बोलेंगे स। हा से हल इसका साउंड होगा ह। क्ष से क्षत्रिय इसका साउंड होगा क्ष क्ष। त्रा से त्रिशूल इसका साउंड होगा त्र त्र। गा से ज्ञानी इसको बोलेंगे ज्ञ ज्ञ। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू।